तो कल रात एम्स में देश ने केवल एक नेता नहीं खोया, एक प्रवक्ता, अच्छा वक्ता नहीं खोया, बल्कि संसद के दोनों सदनों में उनके धारदार और तार्किक भाषण विरोधियों को भी उनके मुरीद बना देते थे। तो साथ ही संसद ने सुषमा का सदा हुआ आक्रामक अंदाज विपक्ष में खलबली मचा देता था। उनका तोड़ विपक्ष के पास किसी महिला राजनेता के तौर पर नहीं था, क्योंकि सुषमा सियासत की सुषमा थी। वो सहज थी, सरल थी, वो प्रेरणा थी, वो निडर थी, वो स्वाभिमानी थी, वो महिला शक्ति की पहचान थी, क्योंकि वो सुषमा थी। संसद से लेकर जिसने यूएन तक अपने भाषण का दम दिखाया, वो सुषमा थी। एक शानदार राजनेता, कुशल कार्यकर्ता और बेहतरीन वक्ता थी सुषमा। बीजेपी की ओजस्वी आवाज खामोश हो गई। सियासत की सुषमा चली गई। जिस दिन हिंदुस्तान में इतिहास बना, उस दिन बीजेपी की शिल्पकार साथ छोड़ गई। भारत की बेटी का यूं चले जाना हर किसी को सदमा दे गया। पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के निधन से आज पूरा देश गमगीन है। अब सिर्फ यादों में रहेंगी सुषमा स्वराज। एक प्रखर वक्ता और तेज तर्रार राजनेता के तौर पर सुषमा स्वराज के भाषण हमेशा चर्चा में रहे। संसद के दोनों सदनों में उनका धारदार और तार्किक भाषण विरोधियों को भी उनका मुरीद बना देता था। साथ ही संसद में सुषमा का सधा हुआ आक्रामक अंदाज विपक्ष में खलबली मचा देता था। उनका तोड़ विपक्ष के पास किसी महिला राजनेता के तौर पर नहीं था, क्योंकि सुषमा सियासत की सुषमा थी। मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में सुषमा स्वराज ने बतौर विदेश मंत्री सफलता की एक नई लकीर खींची। विदेशी धरती पर वो हिंदुस्तान की संकट मोचक थी। अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर बेबाक भाषण देती थी और एक ऐसा ही भाषण सुषमा स्वराज ने 23 सितंबर 2017 को संयुक्त राष्ट्र महासभा में दिया था, जिसमें उन्होंने आतंकिस्तान का पूरा कच्चा चिट्ठा दुनिया के सामने रख दिया। सुषमा ने मानो अपने शब्दों से पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक कर दी हो। हमने IITs बनाए, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। हमने IIMs बनाए, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट। हमने एम्स जैसे अस्पताल बनाए, ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस। हमने अंतरिक्ष के क्षेत्र में विश्व प्रसिद्ध संस्थान बनाए। और पाकिस्तान वालों, आपने हक्कानी नेटवर्क बनाया, आपने हिजबुल मुजाहिदीन बनाया, आपने आतंकवादी ठिकाने बनाए, आपने टेररिस्ट कैंप्स बनाए। सभापति जी, हमने स्कॉलर्स पैदा किए, हमने साइंटिस्ट पैदा किए, हमने इंजीनियर्स पैदा किए, हमने डॉक्टर्स पैदा किए। पाकिस्तान वालों, आपने क्या पैदा किया? आपने दहशतगर्द पैदा किए, आपने जिहादी पैदा किए। पर आपका जिहादी संगठन केवल भारत के लोगों को नहीं मार रहा, वो हमारे पड़ोसी देश अफगानिस्तान और बांग्लादेश के लोगों को भी मार रहा है। वो भी उनकी गिरफ्त में है। 1996 के चुनाव में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, लेकिन 13 दिन बाद ही प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को इस्तीफा देना पड़ा। फिर देवेगौड़ा आए और उसके बाद 21 अप्रैल 1997 को इंद्र कुमार गुजराल देश के प्रधानमंत्री बने। लेकिन जब सुषमा स्वराज संसद में इंद्र कुमार गुजराल के विश्वास प्रस्ताव के विरोध में बोली और राजनीतिक रंगमंच पर जो कुछ घटा उसे अपने भाषण के जरिए सुषमा ने सदन में बड़ी ही बेबाकी से रखा। अध्यक्ष जी,
कभी विश्वास मत रखते हुए अपने पहले वाक्य में प्रधानमंत्री ने कहा, मैं आने वाले दिनों की कुछ बात कहूं तो अच्छा होगा। आने वाले दिन की बात तो हमने सुनी गुजराल जी, लेकिन कुछ बीते हुए दिनों की भी बताते तो ज्यादा अच्छा होता। ये सरकार आगे क्या करेगी ये तो हम सब देखेंगे, लेकिन ये सरकार अस्तित्व में कैसे आई जरा इसकी भी दास्तां सुनाते तो अच्छा होगा। और मुझे सबसे ज्यादा दुख इस बात का है कि इस कहानी के चरित्र कल्पित नहीं है, इमेजिनरी नहीं है। किसी फिक्शन राइटर ने ये उपन्यास नहीं लिखा है। इस रंगमंच पर खेलने वाले पात्र इस देश के वो महान राजनेता हैं जो अपने आप को इस देश का कर्णधार कहते हैं, जो अपने आप को इस देश के उज्जवल भविष्य का रक्षक कहते हैं। ये 10 दिनों में ऐसा उपन्यास रचा गया है अध्यक्ष जी, जिसमें हर व्यक्ति दूसरे को धोखा दे रहा था। Where everybody was cheating everybody। जहां बेवफाई की कलम से ऐसी कलयुगी रामायण रची गई थी, जहां लक्ष्मण ने ही राम का राज लपक लिया। ये रामायण केवल यहाँ रची जाती थी। और जब अखबारों में ये खबरें आती थी, मेरे मुंह से केवल 2 पंक्तियां निकलती थी, जो शायद अगर देवे गौड़ा हिंदी समझते तो बोल सकते थे कि दोस्तों ने दोस्ती में इस कदर की दुश्मनी, दुश्मनों की दुश्मनी का सब गिला जाता था। सुषमा ने ऐसे कई यादगार भाषण दिए जिनका तमाम मौकों पर जिक्र होता रहा है। ऐसा ही एक भाषण उन्होंने संसद में तब दिया था जब 1996 में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार गिर गई थी और उन्होंने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दिया था। 11 जून की वो तारीख जब संसद में सुषमा स्वराज ने जोरदार भाषण दिया तो उनका एक एक शब्द विपक्ष पर प्रहार की तरह था। आज से पहले इस सदन में एक दल की सरकार होती थी और बिखरा हुआ विपक्ष होता था, लेकिन आज बिखरी हुई सरकार है और एकजुट विपक्ष है। क्या ये दृश्य अपने आप में जनादेश की अवहेलना की खुली कहानी नहीं कह रहा? लेकिन अध्यक्ष जी, ये इतिहास में पहली बार नहीं हुआ जबकि राज्य का सही अधिकारी अपने राज्याधिकार से वंचित कर दिया गया। त्रेता में यही घटना राम के साथ घटी थी। राज तिलक करते करते वनवास दे दिया गया। द्वापर में यही घटना धर्मराज युधिष्ठिर के साथ घटी थी, जब धूर्त शकुनी की दुष्ट चालों ने राज्य के अधिकारी को राज्य से बाहर कर दिया था। अध्यक्ष जी, यदि एक मंथरा और एक शकुनी राम और युधिष्ठिर जैसे महापुरुषों को सत्ता से बाहर कर सकते हैं, तो हमारे खिलाफ तो कितने मंथराएं और कितने शकुनी हम राज्य में बने कैसे रह सकते थे? अध्यक्ष जी, राम राज्य और स्वराज्य की शायद नियति ही ये है कि वो एक बड़े झटके के बाद मिलता है, और इसीलिए मैं पूरे विश्वास से कहना चाहती हूँ, कि जिस दिन 28 तारीख की दोपहर को मेरे आदरणीय नेता अटल बिहारी वाजपेयी ने इस सदन में प्रधानमंत्री पद से अपने त्याग पत्र की घोषणा की थी, हिंदुस्तान में उस दिन राम राज्य की भूमिका तैयार हो गई। सुषमा के राजनीतिक करियर ने साल 1999 में बड़ा मोड़ लिया और उन्हें कांग्रेस नेता सोनिया गांधी के खिलाफ कर्नाटक की बेल्लारी सीट से चुनावी रण में उतारा गया। बीजेपी का ये कदम विदेशी बहू बनाम देश की बेटी के बीच था। हालांकि सुषमा ये चुनाव हार गईं, लेकिन सुषमा ने पूरे सदन के सामने कांग्रेस और खासकर सोनिया की दुखती रग पर हाथ रखकर बखिया उधेड़ डाली। अध्यक्ष जी, मैं प्रियरंजन दास मुंशी से कहना चाहूंगी, अगर ये बल्लारी चुनाव की बात कर रहे हैं तो जरा उधर देखें, ये आपकी दुखती रग है। अगर बल्लारी चुनाव की बात कर रहे हैं तो सारा विषयांतर कर सकती हूं मैं। जो कॉन्स्टिट्यूंसी 12 बार की आपकी जीती हुई थी, मैंने बल्लारी देखी ना सुनी, केवल 12 दिन के लिए गई थी वहां।
3,58,000 वोट लेकर आई थी। 2 कॉन्स्टिट्यूएंसी में सोनिया जी को हरा कर आई थी, 3 कॉन्स्टिट्यूएंसी में बराबर आई थी। अध्यक्ष जी सुनिए, 12 बार की जीती हुई सीट केवल 56,000 वोट से जीत कर आई थी और 48,000 वोट इनवैलिड हुआ था। ये है बल्लारी का आंकड़ा। ये दुखती रख मत छेड़ो ये दुखती रख। बल्लारी आपके लिए ग्लोरियस विक्ट्री नहीं है, मेरे लिए ग्लोरियस विक्ट्री है। साल 2013 में संसद में सुषमा स्वराज का शायराना अंदाज भी देखने को मिला। शेर और शायरी के माध्यम से तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के साथ उनकी जुगलबंदी संसद में जिसने भी देखी वो उनका कायल हो गया। प्रधानमंत्री जी ने बीजेपी को मुखातिब करके एक शेर पढ़ा। उन्होंने कहा, हमको उनसे वफा की है उम्मीद जो नहीं जानते वफा क्या है। अध्यक्ष जी, आप जानती हैं शायरी का एक अदब होता है, शेर का कभी उधार नहीं रखा जाता। इसलिए मैं प्रधानमंत्री का ये उधार चुकता करना चाहती हूँ, एक नहीं 2 शेर पढ़ के। पहला, फिर उन पे उधार हो जाएगा। पहला, प्रधानमंत्री जी, कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, यूं ही कोई बेवफा नहीं होता। और मजबूरी क्या है? हमारी मजबूरी ये है कि आप इस देश के साथ बेवफाई कर रहे हैं, इसलिए हम आपके प्रति वफादार नहीं रह सकते। सुषमा की अपनी भाषा और भाषणों पर गजब की पकड़ थी। उनका रुतबा पार्टी में बड़े नेताओं में बेहद मजबूत था। सुषमा के बारे में जितनी बातें की जाएंगी वो सूरज को दिए दिखाने जैसा होगा। सुषमा का यूं अलविदा कह जाना न सिर्फ बीजेपी के लिए बल्कि देश के लिए एक महान नेता के तौर पर बड़ी क्षति है। जी हिंदुस्तान भी सुषमा स्वराज को सच्ची श्रद्धांजलि दे रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया। सुषमा स्वराज ने हमेशा से देश की सुरक्षा के पहले प्राथमिकता दी। वो चाहे किसी भी पद पर रही हो, लेकिन हमेशा आपसी सहयोग और तालमेल बढ़ाने की संभावनाओं को तलाशती रही। जम्मू कश्मीर के पुनर्गठन का विधेयक भले ही साल 2019 में पास हुआ, लेकिन इसकी नींव सुषमा स्वराज ने बहुत पहले ही रख दी थी। विभाजन का निर्णय, हाँ 370। मंगलवार की शाम का वक्त था जब अनुच्छेद 370 को खत्म करने और जम्मू कश्मीर को 3 हिस्से में बांटने का विधेयक लोकसभा में पास हुआ। 1.25 अरब भारतवासी खुशी से झूम उठे। उनमें एक शख्सियत ऐसी भी थी जिसने इस लम्हे के लिए बहुत जतन किया था। शाम को 7:23 पर उन्होंने ट्वीट किया, प्रधानमंत्री जी, आपका हार्दिक अभिनंदन। मैं अपने जीवन में इस दिन को देखने की प्रतीक्षा कर रही थी। थैंक यू प्राइम मिनिस्टर, थैंक यू। पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज का ये आखिरी ट्वीट जैसे मृत्यु के पूर्वाभास की घोषणा थी। वो नेता जो अपने सियासी जीवन में राष्ट्रवाद के सपने को साकार करने के लिए छोटी बड़ी तमाम लकीरें खींचती रही, उसने एक राष्ट्र की आकांक्षा के पूरे होने की उम्मीद पाते ही अंतिम लकीरें खींचकर सांसों का साथ छोड़ दिया। ये पूरा जो आर्टिकल 370 के अबॉलिश करने का, उस पर खुश थे। आज संसद से लौट के आता हूँ, उनकी ट्वीट देखता हूँ और फिर खबर आती है वो नहीं रही। हम बहुत दुखी थे, शब्द नहीं मेरे पास। ये अजीब संयोग है कि सुषमा स्वराज ने बीजेपी के विचार पुरुष श्यामा प्रसाद मुखर्जी के एक राष्ट्र एक विधान के लिए प्राण प्रण से संघर्ष किया, और जब सुषमा को वो स्वराज हासिल हुआ तो उन्होंने शांति चित्त से प्राणों का त्याग कर दिया। लेकिन सच ये भी है कि सुषमा स्वराज न होती तो शायद देश को इस जश्न का मौका भी न मिलता। 2001 में पाकिस्तान के सैन्य शासक जनरल परवेज मुशर्रफ ने कारगिल के नाकाम सैन्य अभियान को प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के साथ आगरा शिखर सम्मेलन के दौरान कूटनीतिक तुरुक चाल से कामयाबी में बदलने की कोशिश की। ये परवेज मुशर्रफ की बदकिस्मती थी कि वाजपेयी कैबिनेट में सूचना प्रसारण मंत्री, सुषमा स्वराज उनके रास्ते पर ठीक उसी तरह से आ डटी जैसे कारगिल में भारत के वीर जवान अड़ गए थे। पाकिस्तान ने शिखर सम्मेलन की नाकामी का ठीकरा
सुषमा स्वराज के सिर फोड़ा और उनकी मीडिया ब्रीफिंग को बनती बात को बिगाड़ देने के लिए जिम्मेदार ठहरा दिया। एक दिलचस्प संयोग ये भी है कि आगरा शिखर वार्ता के वक्त नरेंद्र मोदी सत्ताधारी बीजेपी के प्रवक्ता थे। उन्होंने सुषमा स्वराज को शिखर सम्मेलन के खलनायक के तौर पर पेश करने की पाकिस्तान की कोशिश का भरपूर विरोध किया था। प्रधानमंत्री वाजपेयी के मंत्रियों के कोर ग्रुप में न होने के बावजूद सुषमा स्वराज के आगरा पहुंच जाने पर बीजेपी प्रवक्ता नरेंद्र मोदी ने एक इंटरव्यू में सफाई दी थी। वो कैबिनेट मंत्री हैं, इसीलिए उनको मीडिया को संबोधित करने का हक था। अगर मुशर्रफ नाश्ते पर संपादकों को 1.5 घंटे तक भाषण दे सकते थे तो एक कैबिनेट मंत्री के तौर पर उनके पास पूरे अधिकार थे कि वो मीडिया को संबोधित करती। आगरा शिखर वार्ता के करीब 9 साल बाद खुद सुषमा स्वराज को भी ये मौका मिला कि वो बता सकें कि आगरा वार्ता का असली खलनायक कौन था। 2010 में जब एक इंटरव्यू में परवेज मुशर्रफ ने आगरा शिखर वार्ता की नाकामी के लिए विदेश मंत्रालय के एक अफसर को जिम्मेदार ठहराया तो सुषमा ने पलटवार करते हुए ट्वीट किया। सच ये है कि मुशर्रफ चाहते थे कि साझा घोषणा पत्र में कश्मीर का जिक्र कोर इश्यू के तौर पर किया जाए, लेकिन सीमा पार से आतंक का कोई जिक्र ही ना हो। ये तब के राजनीतिक नेतृत्व को भी अस्वीकार था और अब के राजनीतिक नेतृत्व को भी अस्वीकार है। आगरा शिखर वार्ता के बाद पाकिस्तान में सुषमा स्वराज को शांति के परिंदे कबूतर और योद्धानुवादी बाज के टकराव में बाज की तरह पेश किया गया। लेकिन सच ये है कि सुषमा स्वराज एक अमन पसंद इंसान थी। वो भारत के हितों और कश्मीर की बलि के बिना दोनों मुल्कों के बीच अमन चाहती थी। इसका सबूत तब भी दिखा जब 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नवाज शरीफ के जन्मदिन और उनकी बेटी की शादी में लाहौर पहुंचकर दुनिया को चौंका दिया। कम लोग ही जानते हैं कि इस मुलाकात की बुनियाद सुषमा स्वराज के शरीफ परिवार से गहरे रिश्ते थे। इस रिश्ते की बुनियाद माल्टा की राजधानी वैलेटा में कॉमनवेल्थ देशों के सम्मेलन के वक्त पड़ी थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बैठक में कॉमनवेल्थ देशों के नेताओं को सूरज के उगने के क्रम में बैठाया गया। इस वजह से सुषमा स्वराज के बगल में नवाज शरीफ बैठाए गए। अंबाला में जन्मी सुषमा स्वराज की पंजाबी और उर्दू पर अच्छी पकड़ थी, इसलिए इत्तेफाक से साथ साथ बैठने से दोनों नेताओं की अच्छी दोस्ती हो गई। शरीफ के कहने पर सुषमा स्वराज ने उनके परिवार के साथ भी अच्छा खासा वक्त बिताया। उनके परिवार से सुषमा को दिसंबर 2015 में भी मिलने का मौका मिला, जब वो अफगानिस्तान पर सम्मेलन के लिए इस्लामाबाद पहुंची। वहां उनकी मुलाकात नवाज शरीफ के परिवार से भी हुई थी। यहाँ भी रिश्ते को गहरे करने में सुषमा की उर्दू और पंजाबी काम आई। खबरों के मुताबिक नवाज शरीफ की मां शमीम अख्तर ने सुषमा स्वराज को बताया था कि उनका जन्म अमृतसर के भीम की कटरा में हुआ था। सुषमा स्वराज ने भी उन्हें बताया कि उनके माता पिता लाहौर के धर्मपुरा के रहने वाले थे। मीडिया में छपी खबरों के मुताबिक तब नवाज की मां ने उनसे कहा था, तू मेरे वतन से आई है, वादा कर रिश्ते ठीक करके जाएगी। प्रधानमंत्री मोदी के लाहौर पहुंचने के कार्यक्रम को सफल बनाकर सुषमा ने शरीफ की मां से किया वादा निभाया। विदेश मंत्री के तौर पर भी उन्होंने इलाज के लिए वीजा चाहने वाले अनगिनत पाकिस्तानियों को मानवीय आधार पर इजाजत देकर पड़ोसी से प्रेम का धर्म निभाया। इसके बावजूद पाकिस्तान की दगाबाजियों की कहानी जस की तस रही। वो प्यार का जवाब धोखे से देता रहा। सुषमा स्वराज की गिरती सेहत के लिए जितनी उनकी बीमारी जिम्मेदार रही, पाकिस्तान के धोखों से बने जख्मों की चीज भी शायद उतनी ही जिम्मेदार रही। शायद इसीलिए वो एक देश एक विधान के लिए छटपटा रही थी और अपने मन का स्वराज पाते ही सुषमा की ये छटपटाहट भी खत्म हो गई। उन्होंने अपने आखिरी ट्वीट में खुद लिखा, मैं अपने जीवन भर इस क्षण को देखने का इंतजार कर रही थी। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।